side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करते हैं हम आप खैरियत से होंगे। फ़िलहाल हमारी तो बहुत हालत टाइट हुई है। उसकी वजह यह है कि किसी ने भी रूम नहीं दिया। रूम कलाम में पूरी तरह फुल है। और ये मेरे दोस्त लोग अगर आप देख रहे हैं, अंगीठी वगैरह हम लेके आए थे घर से और आग जला रहे हैं भाई। अब बाहर ही -3 डिग्री सी टेम्परेचर अभी चल रहा है, तो किसी ने कमरा नहीं दिया, इस वजह से बाहर ही जुगाड़ लगा लिया हमने। आज हम आए हुए हैं कलाम स्नो फॉलिंग एंजॉय करने के लिए। पीछे तो देखो, पीछे देखो, क्या है पीछे? बर्फबारी है, बर्फबारी। हाँ जी, तो ये आपको हल्की हल्की बर्फबारी जो है वो महसूस तो हो रही होगी। आपको तो नहीं होगी, आपको तो नजर आएगी, महसूस तो हमें हो रही है। तो इंशाल्लाह हाँ जी, स्लोली स्नोफॉल। कितना अच्छा वर्ड बन गया ना ये। बिल्कुल, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। ऐसे ही आए हैं अपने पार्टनर्स के साथ। आप ही आइए। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज उबैद। एक्सपेक्टेडली जो हमने प्लान किया उसके मुताबिक आ चुका है हमारा ये प्लान मुकम्मल होने पर कि 31 तारीख को हम निकलेंगे, ठीक है, और पहुंचेंगे, आराम से स्टे करेंगे, एंजॉय करेंगे। और 1 जनवरी 2022 को जो है हम जो स्नोफॉल एक्सपेक्टेड है एज पर वेदर कास्ट, तो हम उसको एंजॉय करेंगे। तो हो चुका है सारा, ये देखें, आप देख सकते हैं मेरे शोल्डर्स के ऊपर, ये मेरे दोस्तों के शोल्डर्स के ऊपर। दिस इज जिशान एंड मुजफ्फर। मजा तो आ रहा उस्ताद, है भाई साहब, मजा तो आ रहा उस्ताद, मजा तो आ रहा है। साथ मजा लेना ना तो इधर आ जाए, पार्टनर के साथ आना। हमारे इधर आ जाना यार, इधर कलाम, सॉरी, पार्टनर लेके कलाम आना। हाँ जी, ये हो गया। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, फ्रेंड्स, कलीग्स, स्टूडेंट्स। आप मुझे कैमरे पर देख पा रहे हैं, ठीक है। तो आपको पता ही होगा कि इस वक्त मैं कलाम के अंदर हूँ और बहुत हैवी किस्म की स्नोफॉल की वार्निंग दी गई है यहाँ पे। और आप इसका नज़ारा पीछे कर भी सकते हैं कि कितनी स्नोफॉलिंग हो रही है। और उम्मीद है कि ये कल भी जारी रहेगी, और अगर ये रास्ते खुले रहे तो इंशाल्लाह ताला हम कल आ जाएंगे, और अगर बंद हो गए तो फिर इंशाल्लाह ताला हम मज़ीद स्टे करेंगे। और शायद आपको ये बात ना पता ना हो कि हमने हैप्पी न्यू ईयर भी कलाम में ही सेलिब्रेट किया है। और ये मेरे स्टूडेंट हैं जिशान साहिब, और इधर आप मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त मोहम्मद उबैद उर्फ शेख साहब को देख सकते हैं। और बिलीव करें, इनकी खूबी है कि ये हर मामले में कोई ना कोई शेखनी कह दिया शेखी तो कोई ना कोई शेखपन आदमी दिखाएंगे, जिससे पता चलेगा ये वाकई शेख खानदान से ताल्लुक रखते हैं। गौर से देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। ये शेखनी के वर्ड पे आपने बिल्कुल गौर नहीं करती। बिल्कुल। और चलो ऐसे